मुंह पे डाली रंग की पिचकारी, क्यों मुंह पे डाली रंग की पिचकारी, भीग गई रे मोरी चुनरी सारी। आयो बसंत फिर रंग भर लायो, आयो बसंत फिर रंग भर लायो, होली का यह शुभ दिन आयो। हेलो एंड वेलकम एवरीवन टू द होली दरबार ऑफ आम्रपाली ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट्स 2022। होली द फेस्टिवल ऑफ कलर्स, ओ सॉरी, नॉट जस्ट द फेस्टिवल ऑफ कलर्स बट ऑल्सो लॉट्स ऑफ फूड एंड एन्जॉयमेंट एंड चिल। एज यू कैन सी अराउंड दैट पीपल आर एन्जॉइंग सो मच एंड एवरी वन इज स्टैंडिंग हेयर, देर आर मैनी फूड कोर्ट्स हेयर एंड पीपल आर ऑलरेडी वेरी एक्साइटेड फॉर दिस होली इवेंट। सो द थिंग विच आई एम रियली वेरी एक्साइटेड फॉर इज नॉट that holi and colors, the section which I had been assigned to, that is the food and the beverage section of Amrapali group of institutes. The hotel management guys of these Amrapali group of institute had done a tremendous job, and I saw them working. They were working from like days for this holi event and these food courts and all. So I think we should go and check first, we should go and check some sweets, because obviously from salty snacks to the sweet delight, Hotel Management Institute of Amrapali has it all. So come on, first of all, starting off from the very sweet section, let's go. So starting at the very first food court, as our Indian culture says, कि किसी भी चीज की शुरुआत मिठाई और मिठास से की जाती है। तो moving forward with the first food court, here we have, first of all we have गाजर का हलवा। I request you to just zoom it to गाजर का हलवा, and I would like to ask these guys that how much have they prepared for this and how much time does it took? तो आप कब से इस गाजर के हलवे की प्रिपरेशन में लगे थे? हमने इसका मेज़ा प्ला जो था, येस्टरडे वी हैव प्रिपेयर्ड द मेज़ा प्ला एंड नाउ टुडे वी हैव प्रिपेयर्ड दिस गाजर का हलवा। एंड बेसिकली वी फर्स्ट वी हैव ग्रेट दी ऑल दी गाजर्स एंड देन वी हैव जस्ट एडेड द क्लेरिफाइड बटर ऑन टू दी वोक एंड देन वी हैव दट एडेड अवर गाजर का हलवा एंड वी हैव कुक इट टिल ऑल द मॉइस्चर इवेपोरेट। So basically, like from yesterday, you were preparing for this. We have preparing, and today we have just final give it a final touch. Okay, so today is the final touch. So can we taste it? Yeah, sure, you can taste. So come on, guys. Now we are doing the food vlogging, and we are tasting the very first gajar ka halwa. This is like, guys, my seriously very favorite part, because we are going to taste the things right now. And literally this part has been one of my favorite. So let us taste it and tell you that how much these hotel management guys have made it gajar ka halwa, the taste, how much does it have? Oh my god, I must say that these guys have put a lot of hard work in this halwa. Like I can taste it, it is like, matlab maza aa gaya isko khake. I don't have any words extra for it, but literally I can say maza aa gaya bhai is gajar ke halwe ko. So thank you so much for your gajar ka halwa, and I am carrying it forward because I am going to eat it. So let us move to the second sweet we have here. Okay, so with the loud music we have to cope up, guys. And second thing, जिसके बिना होली अधूरी है, मतलब अगर ये मिठाई ना हो तो होली का तो नाम ही नहीं हो सकता. So you all might have guessed it right. This is the second thing, that is, I would request you to zoom it. This is gujia. Obviously होली है और गुजिया ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता. तो पूछते हैं इन लोगों ने गुजिया की प्रिपरेशन आखिर कब से स्टार्ट की. तो आपसे मैं पूछना चाहती हूँ कि गुजिया बनाने में आप लोगों को कितना टाइम लग गया और आपने इसकी प्रिपरेशन कैसे की? गुजिया बनाने में कम से कम 3-4 दिन तो लगे, और कहते हैं इसको प्रिपरेशन करने के लिए हमें मैदा और कई चीज़ें ड्राई फ्रूट की ज़रूरत हुई और यही बेसन हुई. तो इन्होंने जैसे बोला कि गुजिया की प्रिपरेशन में भी इनको काफ़ी दिन लग गए, लाइक काफ़ी दिन क्या, कल से तो इसकी मैं प्रिपरेशन चली रही थी, और फाइनली अभी हमारा जो आउटकम है एक बार आप दिखा सकते हैं इसको खोल के.
तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारे होटल मैनेजमेंट के लड़कों ने और ये लड़कियों ने मिलकर क्या बढ़िया काम किया है. सो देर आर सो मेनी टेस्टी गुजियाज. आई लिटरली ऑनेस्टली कैन नॉट कंट्रोल एंड रेजिस्ट माई सेल्फ ईटिंग इट, बट बिकॉज आई एम शूटिंग फॉर दिस वीडियो आई कैन नॉट ईट राइट नाउ. बट ऑब्वियसली ये देखने में जितनी टेस्टी लग रही है, ये खाने में उससे कई ज़्यादा टेस्टी होंगी. तो वी आर डन विद द स्वीट सेक्शन हेयर. नाउ लेट्स मूव टू द स्नैक्स एंड वॉट अदर थिंग्स दिस गाइज हैव प्रिपेयर्ड. सो कम ऑन, वी आर स्टैंडिंग इन द नेक्स्ट काउंटर. और अगर ये काउंटर ना होता तो शायद होली में उतने मज़े भी नहीं आते. एज वी से इन अवर आम्रपाली ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट्स, वी गेट इट ऑल. सो स्वीट्स और स्नैक्स के अलावा व्हाट थिंग वी हैव इज राइट नाउ, इट इज़ द चुस्की काउंटर गाइज. चुस्की जो हम सब लोगों की इतनी ज़्यादा फेवरेट है, और हम लोग मार्केट वगैरह भी जाते हैं तो व्हाट वी लुक फॉर इज चुस्की. लाइक पर्सनली आई एम अ वेरी बिग फैन ऑफ इट. सो आइए इन लोगों से बात करते हैं कि चुस्की काउंटर अरेंज करने में इनको कितनी मेहनत लगी. तो मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगी कि ये काउंटर तो लाइक किसी ने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था, तो आप लोगों को कितनी मेहनत लगी इस काउंटर को लगाने में? हम लोग सुबह से लगे हुए थे इस चीज़ पे. प्रिपरेशन बहुत सारे मसाले, अलग अलग फ्लेवर्स हैं हम लोग के पास. जैसे चार अलग अलग फ्लेवर्स हैं. अगर आपको रूह अफजा में चाहिए, काला खट्टा में चाहिए, लाइम जूस में चाहिए, मैंगो स्क्वाश में चाहिए, तो हम लोग के पास फ्लेवर्स हैं. तो देखा आपने, एक फ्लेवर्स में नहीं बल्कि इनके पास तीन चार फ्लेवर्स में, जो कि है लाइम जूस, मैंगो, ओके, काला खट्टा एंड शुगर सिरप विद रूह अफजा. तो अब ज़्यादा बातें नहीं करते, इनकी चुस्की बनाना देख के इनकी चुस्की का मज़ा लेते हैं. तो हम देख सकते हैं आप लोग इसको कैसे बनाते हैं. तो आई वुड लाइक यू गाइज टू सी कि ये बनती कैसे है. आई एम लाइक वेरी एक्साइटेड फॉर ईटिंग ऑल दिस. हाँ, होली मीन्स ईटिंग ओनली, सो वॉट आई एम डूइंग हेयर इज ईटिंग. सो आप लोग देखिए कैसे इसको पहले कप में डालें. आप मेरे लिए कोई सा भी बना दीजिए अपनी पसंद का. तो इनके ऊपर छोड़ देते हैं कि ये हमारे लिए कौन सा फ्लेवर बना रहे हैं. एंड आई होप जो भी बना रहे होंगे ऑब्वियसली टेस्टी ही बनाएंगे. तो देखते हैं, काला खट्टा. तो हमारे लिए जो फ्लेवर बनाया वो मैं दिखाना चाहूँगी हमारी ऑडियंस को कि दैट इज़ काला खट्टा फ्लेवर. तो अभी मेरे को टेस्ट करना पड़ेगा, तो जस्ट वेट अ सेकेंड. और मैं हम दिखाते हैं कि हमारे आम्रपाली के बच्चों ने आखिर काला खट्टा फ्लेवर में कितनी जान डाली है. ओह माय गॉड, लाइक सीरियसली मेरी जो पूरी समर वो है ना, समर वैकेशंस का जो मूड होता है वो इस काला खट्टा को खा के स्टार्ट हो गया. लाइक आप लोगों ने लिटरली बहुत अच्छा बनाया है, और आई अप्रिशिएट दिस गाइस. ये इतनी देर से खड़े हैं, कल से प्रिपेयर कर रहे हैं, और ये फ्लेवर लाइक मेरा पर्सनल फेवरेट है. और मैंने इनके ऊपर छोड़ा था कि ये कौन सा फ्लेवर बना रहे हैं, स्टिल इन लोगों ने काला खट्टा बनाया. सो खाना पीना यहाँ पे ख़त्म नहीं हो रहा है बल्कि शुरू हो रहा है. तो चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं हमारे आम्रपाली में और क्या क्या बना है. तो होली हो और फूड काउंटर्स में भीड़ ना हो तो दिस इज़ लाइक नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल थिंग. तो हमारे जो कॉलेज की हमारी प्रोफेसर्स मैडम लोग हैं वो यहाँ पे कांजी और दैट इज़ ठंडाई काउंटर के मज़े ले रहे हैं. तो मैं हम लोग आइए चले मैम लोगों से पूछते हैं कि कैसी बनी है मैम. सो हमारे साथ अभी संजना मैम है जो कि मेरी बहुत अच्छी प्रोफेसर हैं, और होली में हम सब लोग बहुत मज़े कर रहे हैं. तो मैं मैम से पूछना चाहूँगी, मैम आपने ये सब कुछ ट्राई किया अभी? नहीं, मैं बस ट्राई करने वाली हूँ. आई एम ट्राइंग सम ठंडाई एंड आई एम श्योर बहुत अच्छी होने वाली है. बिल्कुल मैम, ठंडाई में तो मज़ा ही आ जाएगा. तो कम ऑन मैम, लेट्स ट्राई टुगेदर. ओके, लेट अस ट्राई टुगेदर. द फर्स्ट वी हैव इज कांजी. सो वी आर गोइंग टू ट्राई कांजी फर्स्ट. कैन वी हैव वन कांजी प्लीज? पहले हम इनसे बात भी करेंगे और हम पूछना चाहेंगे कि इन्होंने ये कांजी बनाई कैसे एंड हाउ मच टाइम डिड इट टुक. सो आप बताना चाहेंगे कि आपने कैसे बनाई और इसकी प्रिपरेशन कब से चल रही थी? इफ़ यू कैन टेक योर मास्क ऑफ प्लीज, थैंक यू सो मच. एंड हेयर वी हैव द नेक्स्ट फूड आइटम दैट इज कांजी. सो आप इसकी प्रिपरेशन कब से कर रहे थे और ये आपने कैसे बनाई? मैम इसकी प्रिपरेशन थ्री डेज से चल रही थी इसकी प्रिपरेशन. और मैम इसमें बीट रूट, कैरेट और रेडिस का यूज़ किया गया है, और मस्टर्ड सीड यूज़ हुए हैं सीजनिंग के लिए. तो इसमें बीट रूट, कैरेट और रेडिश का इस्तेमाल हुआ है, तो ये काफ़ी हेल्दी भी है. तो पीपल हु आर लाइक मी, हु आर गोइंग टू द जिम एंड ऑल, उनके लिए ये चीज़ काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगी, इजंट इट? यस मैम. तो कम ऑन, लेट अस ट्राई दिस कांजी. ओ माई गॉड, इसका टेस्ट बहुत सॉल्टी है एंड इसमें मस्टर्ड का, आई कैन क्लियरली टेस्ट मस्टर्ड इन दिस.
सो ओवरऑल मैं कह सकती हूँ कि दिस इज लाइक होली है तो ऑब्वियसली होली के हिसाब से दिस टेस्ट परफेक्ट. यस ओ माई गॉड दैट इज टोटली दैट ड्रिंक आई कैन एंजॉय इन द होली. टोटली ये पी के मतलब मजे आ गए मेरे को. तो आगे देखते हैं हमारे पास है ठंडाई तो मूव फॉरवर्ड. होली हो और ठंडाई ना हो तो मज़ा नहीं आएगा राइट. लिटरली वी विल नॉट फील एनी प्लेजर इफ देर विल बी नो ठंडाई इन होली. और आम्रपाली ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट्स में मज़े ना आए ऐसा हो ही नहीं सकता. तो द नेक्स्ट काउंटर वी हैव इज द ठंडाई काउंटर, द मोस्ट अवेटेड काउंटर. और ऑब्वियसली सब लोगों को इसका वेट रहता है. तो पहले हम करते हैं इनसे बात कि ये कब से ठंडाई बना रहे थे और इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स हैं. तो कम ऑन लेट्स टॉक टू हिम. सो आप ये ठंडाई जो दिखने में इतनी अच्छी लग रही है ऑब्वियसली टेस्ट करने में तो बहुत अच्छी होगी, तो आप इसकी प्रिपरेशन कब से कर रहे थे और आपने कैसे बनाई? मैम हम इसकी प्रिपरेशन 2 दिन पहले से कर रहे हैं और इसमें मिल्क, कैश्यू और नट्स एंड रोज पेटल का यूज़ किया है और इसका अच्छे से फ्लेवर किया है. एक बार आप टेस्ट करिए. ओके सो इसमें रोज पेटल्स, कैश्यू नट्स और भर भर के ड्राई फ्रूट्स पड़े हैं एंड ही इंसिस्टेड टेस्ट करिए. तो इन्होंने बोला टेस्ट करिए और मैं टेस्ट ना करूँ ऐसा तो हो ही नहीं सकता क्योंकि फूड सेक्शन इज ऑब्वियसली माई फेवरेट. सो कम ऑन लेट्स टेस्ट इट. सो नाउ वी हैव विद अस ठंडाई. आई एज यू कैन ऑल सी इसका कलर और फ्लेवर और स्मेल मेरे को बहुत अच्छे लग रहे हैं. सो टेस्ट करते हैं. लाइक सीरियसली मानना पड़ेगा होटल मैनेजमेंट वालों को. मे बी हम इनको कितना भी रोस्ट करें बट खाना बनाने में तो नोबडी कैन कैच दीज होटेलियर्स. सो अपकमिंग होटेलियर्स आर ऑल फ्रॉम आम्रपाली एंड चीयर्स टू दीज होटेलियर्स बिकॉज दे आर मेकिंग ट्रेमेंडस टेस्ट. लाइक लिटरली मेरे को मजे आ गए होली के पी के. एंड जस्ट वेट अ सेकेंड गाइज, लेट मी फिनिश दिस और उसके बाद चलते हैं आगे के फूड कोर्ट्स पे. नेक्स्ट फूड सेक्शन वी हैव जलजीरा. होली, ठंडाई, जलजीरा ये तो ऐसे नाम हैं जिनके बिना होली मनाई ही नहीं जा सकती. तो आइए चलते हैं और इनसे करते हैं थोड़ी बातचीत. तो ये जस्ट जलजीरा है राइट. तो इसकी प्रिपरेशन कब से चल रही थी एंड कैसे चल रही थी आप बताना चाहेंगे? यू कैन टेक योर मास्क ऑफ. टुडे मॉर्निंग वी हैव डन दिस प्रिपरेशन ओनली. ओके सो इसकी कोई पहले से प्रिपरेशन नहीं हुई थी. जलजीरा आज सुबह ही बन के तैयार हुआ है एंड हम इसको टेस्ट करेंगे एंड आपको बताएंगे कि आम्रपाली के बच्चों ने जलजीरा आखिर कैसा बनाया है. तो कम ऑन लेट्स टेस्ट दिस. सो एज यू कैन सी जलजीरा ऑब्वियसली बीइंग जलजीरा आई ऑलरेडी हैव सम टेस्ट इन माई माइंड कि ये कैसा टेस्ट करने वाला है. तो इसको टेस्ट करते हैं और आप लोगों को बताते हैं कि हाउ इज़ दिस जलजीरा. That is my honest reaction, guys. ये काफ़ी टेस्टी है. नाइंगे इसमें मस्टर्ड सीड्स भी पड़े हैं. नो आई एम फेलिंग इन माई टेस्ट बर्ड्स बट इसमें जो भी है दिस इज़ वेरी गुड. दिस इज़ वेरी स्पाइसी एंड इसको खा के आई कैन से आई कैन फील होली, आई कैन सेंस होली क्योंकि होली में स्पाइसिस एंड स्वीट का परफेक्ट कॉम्बो होना चाहिए एंड दिस जलजीरा हैज़ गॉट इट ऑल्सो. लेट्स मूव फॉरवर्ड. होली हो और मसाले ना हो, मिर्च ना हो तो होली फीकी फीकी सी लगती है और आम्रपाली है तो होली फीकी कैसे हो सकती है भाई. तो हमारे जो अगला कोर्ट है फूड कोर्ट दैट इज़ आलू टिक्की जहाँ पे हम देख रहे हैं हमारे HM के लड़के खड़े हुए हैं एंड दे आर प्रिपेयरिंग फॉर आलू टिक्की चाट. तो आइए इनसे थोड़ी बात करते हैं और पूछते हैं इन्होंने इसकी प्रिपरेशन कब से की एंड कैसे की एंड इसमें क्या क्या डाला है. क्या क्या डाला है तो वो वी नो बट इसकी प्रिपरेशन इन्होंने कब से की, कम ऑन लेट्स टॉक विद देम. तो सर आप बता सकते हैं कि ये आलू टिक्की एंड इन सब की प्रिपरेशन आप लोग कब से कर रहे थे? इसकी प्रिपरेशन हो रही थी हमारी 16 से. ओके इसकी प्रिपरेशन चालू थी 16 से हमारी 16 को चालू हुई है. इसमें हमारे फ्रेश पटेटो यूज़ हुए हैं, फ्रेशली प्रोडक्ट है हमारे, कोई भी ऐसा पहले से रेडीमेड नहीं है, सब फ्रेश है हमारा. ये मॉर्निंग में हमारे अर्ली मॉर्निंग में फ्रेश पटेटो का बनाया हमारा, इसका डीप फ्राई हुए हैं पर यहाँ पर शैलो फ्राई हमारे यहीं पर ही हो रहे हैं सारे प्रोडक्ट. और यहाँ पर हमारी फ्रेश मिंट सॉस है, मिंट एंड पुदीना सॉस ये आपकी. फिर यहाँ पर आ गई आपकी इमली की सॉस जो इमली की चटनी है हमारी इसके साथ. और यहाँ पर यह प्लेन कर्ड है, ये आपका दही हो गया, ये आपकी सीजनिंग हो गई सॉल्ट पेपर ये सब की हो गई. और इसके साथ हम छोले दे रहे हैं, प्लेन छोले देते हैं पर यहाँ पर हम पंजाबी स्टाइल में छोले दे रहे हैं. ओके सो यहाँ पे हमको आने वाली है प्रॉपर स्ट्रीट फूड वाली फीलिंग क्योंकि यहाँ पे हमारे पास है मिंट चटनी, देन इमली की चटनी, कर्ड एंड पंजाबी स्टाइल के छोले. सो विदाउट वेस्टिंग टाइम आई एम गेटिंग रियली एक्साइटेड टू टेस्ट दिस. आइए टेस्ट करते हैं और बताते हैं कि कैसा बनाया आम्रपाली की आलू टिक्कियों का स्वाद.
तो आप लोग देख सकते हैं आलू टिक्की जो कि जो देखने में इतनी कलरफुल लग रही है, तो उसके टेस्ट तो कितने अलग होंगे। तो हम इसको टेस्ट करेंगे और आपको बताएंगे कि आलू टिक्की चाट का स्वाद कैसा है आम्रपाली में। तो पहली बाइट हमने यहाँ पे तोड़ ली है और अब हम टेस्ट करेंगे कि कैसी है आम्रपाली की आलू टिक्की चाट। सो कम ऑन, लेट्स टेस्ट इट। टू बी ऑनेस्ट गाइज, इन लोगों ने स्ट्रीट फूड वेंडर्स को लाइक फेल कर रखा है। मतलब जो इसके फ्लेवर्स हैं छोले के, वो हमें पता चल रहे हैं कि हाउ ऑथेंटिक दे आर एंड लाइक आई कैन फील द रिचनेस इन दिस। सो मैं कुछ बोलूँगी नहीं, लेट मी फिनिश दिस टिक्की चाट एंड उसके बाद हम आपसे मिलते हैं पाव भाजी के काउंटर पे। सो मूविंग फॉरवर्ड, वी आर टॉकिंग टू द पीपल हु आर बिहाइंड द किचन, बिहाइंड द सीन्स ऑलवेज। तो हम उनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि इस पाव भाजी की प्रिपरेशन ये लोग कब से कर रहे थे, इनको कितनी मेहनत लगी करने में। तो आइए चलते हैं इनसे बात करते हैं। तो सर, आप बताना चाहेंगे कि ये पाव भाजी आपने किस तरह से प्रिपेयर करी और ये कैसा रहा? ये बनाना बहुत ही ऑसम था आज के लिए बहुत ऑसम था ये सब बनाना। पाव की प्रिपरेशन हमने कल से ही करके रख दी थी, भाजी आज हमने सुबह ही प्रिपेयर करी है। लॉट्स ऑफ वेजिटेबल, दैट इज़ द हेल्दी ऑप्शन फॉर एज अ चाट काउंटर। सो पाव भाजी इज़ द हेल्दी ऑप्शन, दैट इज़ आई एम लिसनिंग फर्स्ट टाइम, बट बिकॉज इसमें बहुत सारी भाजियाँ हैं एंड दिखने में तो ये ओ माई गॉड, आई डोंट हैव वर्ड्स फॉर दिस। लाइक लुक एट द कलर, लुक एट द टेक्स्चर, इट इज़ लाइक परफेक्टली भाजी वाला टेक्स्चर है। तो हम ज़्यादा इन लोगों से बात नहीं करेंगे बिकॉज आई एम टू मच हंग्री। सो आइए चलते पाव भाजी खाते हैं, आई विल टेल यू ऑनेस्टली वेदर इट इज़ वर्थ इट और नॉट। सो इनकी ऑब्वियसली मेहनत है, तो चलिए टेस्ट करते हैं। तो ऑब्वियसली माइक में खुद नहीं पकड़ सकती थी बिकॉज मेरे को खाना था। सो वी आर गेटिंग अ हेल्प ओवर हेयर एंड मैं पाव भाजी टेस्ट करके आपको बताती हूँ कि हाउ इज दिस पाव भाजी। सो कम ऑन, लेट अस टेस्ट। ओ गॉड डैम, आई कैन टेस्ट लॉट ऑफ बटर एंड लॉट ऑफ स्पाइसेस एंड इट इज़ वेरी टेस्टी गाइज, आई कैन नॉट डिस्क्राइब इट। लाइक ऑथेंटिक पाव भाजी जो होती है ना, इंडियन स्ट्रीट फूड्स पाव भाजी, इफ वी से पाव भाजी, दिस इज़ द थिंग वी आर आस्किंग फॉर गाइज। तो मतलब इन लोगों ने इतनी मेहनत की है। तो हमारे साथ अभी हैं संतोष बोरा सर जो कि एचएम का ये सब देख रहे थे खाना वगैरह, इनके साथ बाकी प्रोफेसर्स भी थे बट ऑफकोर्स अभी हमारे साथ संतोष बोरा सर हैं। तो आइए सर से पूछते हैं कि सर ने ये सब कैसे मैनेज किया। सर, आप बताना चाहेंगे कि आपने टीचर स्टूडेंट्स को इन सब में कैसे गाइड किया, इन्होंने इतने अच्छे स्टॉल्स लगाए हैं? ये सब हमारा एक्चुअली पहले से ही हमारा एक थीम प्लान रहता है, ये बच्चों की स्टडी में भी होता है कि हम लोग उनको एक थीम बेस एक टास्क दें जिसमें बच्चे अपना इवेंट को समझे और कैसे कैटरिंग होती है, कैसे कैसे इवेंट किए जाते हैं, ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। तो हम लोग बच्चों को पहले से प्री प्लान रहता है। तो बच्चों ने हमारे काफ़ी सारी डिशेज बनाई है यहाँ, हम लोग कल से ही इस चीज़ में लग गए थे सब बनाने के लिए। जैसे आप देख रहे हैं हमने टिक्कियाँ भी बनाई हैं यहाँ पर, छोले कुलचे भी हैं, जलजीरा है, मैं भी जलजीरा पी रहा हूँ, कांजी है, चुस्की है और भी कई सारी चीज़ें जैसे गाजर का हलवा, ये सब चीज़ें बच्चों ने बनाई है और बच्चों को हम लोग गाइड करते हैं कि कैसे कैसे बनाना है और सारे काम बच्चे ही करते हैं हमारे। थैंक यू सो मच सर। तो देखा आप लोगों ने कि बिना प्रोफेसर्स के गाइड किए इतना सब नहीं हो सकता था। तो ऑब्वियसली इन लोगों ने बहुत, दे हैव पुट सो मच ऑफ एफर्ट्स हियर एंड सो पाव भाजी खाने के बाद तो हमारा जो नेक्स्ट काउंटर है वो है हमारा दही भल्ला का काउंटर, क्योंकि ऑब्वियसली होली है तो दही भल्ले तो होने ही हैं। तो आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि इन्होंने दही भल्ले कब से बनाए, कैसे बनाए और प्रिपरेशन कैसे की। तो सर, आप बताना चाहेंगे कि इसकी प्रिपरेशन में आपको कितना टाइम लगा और इसके लिए आप कब से प्रिपेयर कर रहे थे? हमने इसके लिए कल से प्रिपरेशन की है और इसमें हमने जो बल्ले बनाने में उसका प्रयोग किया है, मूंग की दाल का प्रयोग किया है और इसके साथ बेसन की स्टफिंग करने में, और इसमें हींग के पानी में इन्हें फिर भिगा के, हींग के पानी में भिगा के इन्हें वो करा ब्लाइंड। तो ये बिल्कुल ऑथेंटिक जो इंडियन तरीके से बनाई जाती है ऑब्वियसली हींग के पानी में भिगा के एंड इसमें आई गेस मूंग का यूज़ हुआ है, राइट? तो इसमें मूंग का यूज़ हुआ है ऑथेंटिक तरीके से, एकदम हींग के पानी में भिगा भिगा के ये बनाई गई है। तो फिर से हम कुछ नहीं बोलेंगे और हम टेस्ट करेंगे और आपको टेस्ट करके ही बताएंगे कि ये कैसा है। तो आइए चलते हैं और टेस्ट करते हैं इनका दही भल्ला और देखते हैं कि इस दही भल्ले में है उतनी जान जो हमारे भारत की होलियों में दही भल्ले में होती है, जो घर घर की जान है दही भल्ला। तो आइए चलते हैं। सो हियर वी आर हैविंग अ वेरी फर्स्ट बाइट ऑफ दही भल्ला ऑफ अवर एचएमके स्टूडेंट्स मेड बाय देम। प्रेजेंटेशन 10/10, टेस्ट 10/10 एंड देयर हार्ड वर्क ऑब्वियसली 10/10। विदाउट वेस्टिंग लेट्स मूव टू द नेक्स्ट फूड काउंटर। तो
खाना चखते चखते तो हमारा खाना अभी भी ख़त्म नहीं हुआ है, बिकॉज ये आम्रपाली और यहाँ एक्साइटमेंट एक बार शुरू होता है तो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता है। तो आगे चलते हैं हम अपने अगले फूड कोर्ट्स की तरफ, बट पहले फूड कोर्ट्स की तरफ जाने से पहले हम आपको दिखा देना चाहेंगे कि यहाँ चल रही है हमारे आम्रपाली के प्रोग्राम, होली के प्रोग्राम, आप देख सकते हैं पीछे, और यहाँ है हमारे फूड कोर्ट्स, ये भी आप देख सकते हैं। तो एक तरफ चल रहे हैं प्रोग्राम्स और दूसरी तरफ है फूड कोर्ट। तो बोला जा सकता है कि होटल मैनेजमेंट वालों ने लिटरली अपने जलवे दिखाए हैं, एंड दिस इज गोइंग प्लेसेस। तो आइए चलते हैं अगले फूड कोर्ट की तरफ एंड इन लोगों से जानते हैं कि अगले फूड कोर्ट्स में क्या है। हमारे अगले फूड कोर्ट पे जो कि है भेलपुरी। होली और चाट का रिश्ता तो ऐसे है मानो बादल और बारिश का। हाँ हाँ, अभी मेरे को पता है मैंने कुछ ज़्यादा तुकबंदी नहीं करी है क्योंकि हमें लगी है भूख और हम खड़े हैं फूड कोर्ट पे, तो अपनी भूख को थोड़ा सा करते हैं हम कंट्रोल एंड कम ऑन लेट्स टॉक टू दीज गाइज हाउ मच हार्ड वर्क दे हैव पुट इन मेकिंग ऑल दिस स्टफ एंड ये लोग कितने दिन से बना रहे थे और कैसे बना रहे थे। तो आइए चलिए इनसे बात करते हैं। भेलपुरी के फूड कोर्ट पे खड़े हैं हम उनके साथ जिन्होंने इसमें अपनी पूरी जीत जान लगा दी है और पता नहीं कब से प्रिपेयर कर रहे थे, तो आइए इनसे ही पूछ लेते हैं। तो सर, आपने कब से आप इसके प्रिपरेशन में लगे थे एंड आज सुबह आपने क्या क्या प्रिपरेशन की? मास्क हटा दीजिए। ये इसकी प्रिपरेशन जो है, देखिए मैम, इसकी जो प्रिपरेशन है मैम चटनी की और इसकी प्रिपरेशन तो दो तीन दिन पहले से चल रही है, और साथ में हमने ये जो लैया है वो रखा है, मूँगफली है, और मैम धनिया पुदीना और बाकी के सारे मसाले हैं, और जिसको ऊपर से सेव चाहिए या कोई दूसरी चटनी चाहिए वो है। तो प्रिपरेशन पूरी तो ये आज सुबह ही हुई होगी, राइट? ये मैम चना है, फ्राइड चना, ये मैम डाइस टमाटो, डाइस अनियन, इसको सब मिक्स करके थोड़े मसालों के साथ हम सर्व कर रहे हैं। तो आपने देखा इन्होंने कितनी मेहनत की इन सबको बनाने में, एंड ऑब्वियसली आई कैन स्मेल दिस थिंग, आई कैन स्मेल द स्पाइसेस। तो हम अभी ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे और इनसे बोलेंगे कि चलिए हमको खिला दीजिए एक भेलपुरी। तो अभी हम चाट कॉर्नर पे आ चुके हैं और जैसा कि हमने इनसे अभी बात करी थी कि प्रिपरेशन बहुत पहले से चल रही थी, तो वी हैव टू थिंग्स हियर, वी हैव इज दिस इज भेलपुरी, यू कैन सी दिस प्रॉपर भेलपुरी, बिल्कुल एकदम गुजराती स्टाइल मस्त, एंड वी हैव हियर इज पापड़ी चाट, यू कैन सी दिस। तो इसमें दिस स्मेल्स रियली गुड, आई थिंक इट इज टेस्टिंग ऑल्सो वेरी गुड, सो कम ऑन लेट अस ट्राई दिस विथ एंडलेस नंबर ऑफ फ्लेवर्स, countless taste and I don't know how many things I have tasted, my stomach is like very full right now, and मैं आपको कह सकती हूँ कि यहाँ का जो खाना था मानना पड़ेगा होटल मैनेजमेंट के बच्चों ने, प्रोफेसर्स ने, they have done a very great job, I don't have any words to say कि इस होली दरबार को सक्सेस बनाने में इनका कितना बड़ा हाथ था। और जो फूड स्टॉल्स थे उसमें मैं हर चीज़ मैंने ट्राई की, आपको दिखाया, आपके साथ हम चलते गए और हम ट्राई करते गए नई नई चीज़ें, और यहाँ जैसे चल रहा है होली का फेस्टिवल वहाँ उतनी ही जोर शोर में चल रहा है हमारे फूड स्टॉल में भीड़। तो भीड़ तो कम नहीं हुई लेकिन हमारा पेट ज़रूर भर गया और फूड स्टॉल्स भी ख़त्म हो गए। लेकिन लेट मी टेल यू वन थिंग वेरी सीक्रेट कि अभी हम जाके वापस से सब कुछ खाने वाले हैं क्योंकि हमारा पेट तो नहीं भरा है बट हमने आपको ज़रूर दिखा दिया है। तो जुड़े रहिए आम्रपाली ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट से, दिस इज़ होली दरबार 2022 एंड थैंक यू फॉर हैविंग विद अस, दिस इज़ योर होस्ट वसुंधरा, थैंक यू।